बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, मैं डॉक्टर अब्दुर्रहमान पन आज आपको स्नोरिंग क्या है, इसकी काजेज़ क्या हैं और इसके नुकसानात क्या हैं और इसका इलाज क्या है। स्नोरिंग कहते हैं खराटे आने को। खराटे मर्दों और ख़वातीन दोनों में ही ये प्रॉब्लम है। इसकी काजेज़ के मुतल्लिक़ क्यों आते हैं खराटे, सबसे पहली इसकी वजह खराटे आने की नाक का बंद होना। नाक में अगर पोलप हो, नाक की हड्डी बड़ी हो, या नज़ला, ज़ुकाम वगैरह, फ्लू, जो पुराने नज़ले ज़ुकाम के पेशेंट हैं उनको खराटे कसरत से आते हैं। और दूसरे नंबर पर मोटे लोगों में, जिनको मोटापा ज़्यादा है, उनको भी खराटे आते हैं। मैदे की प्रॉब्लम, गैस की वजह से खराटे अक्सर आते हैं। और कुछ ऐसे लोग हैं जिनके गले की प्रॉब्लम होती है, गले की तकलीफ की वजह से भी खराटे आते हैं। खराटे बड़ी परेशान कुन मर्ज़ है। जिसको खराटे आ रहे होते हैं वो तो जो परेशानी उसको होती है वो तो होती ही होती है। उसके साथ अक्सर लाइफ पार्टनर, अगर बीवी को खराटों की मर्ज़ है तो उसका खामद, अगर खामद को खराटों की मर्ज़ है तो उसकी बीवी, बच्चे, ऑल फैमिली, सारे घर वाले। जिस घर में किसी एक को भी ज़ोर ज़ोर से खराटे आते हैं वो सारी फैमिली को डिस्टर्ब करता है। और बाज़ लोग तो ऐसे हैं जिनके हमसाए भी उनके खराटों की वजह से परेशान हो जाते हैं। खराटों के नुकसानात क्या हैं? खराटे आने से नींद डिस्टर्ब हो जाती है। खराटे जिस मरीज़ को आते हैं उनकी अक्सर रात को सोते वक्त सांस की प्रॉब्लम बन जाती है, सांस उखड़ जाता है और अचानक उठ जाते हैं। बाद लोग ऐसे हैं जिनका अचानक सोए सोए सांस बंद हो जाता है खराटों की वजह से। और कई लोग ऐसे हैं जिनको हार्ट अटैक वगैरह भी हो सकता है इन खराटों की वजह से। हजरात, अब मैं आपको खराटों का, स्नोरिंग का होम्योपैथिक इलाज बताने जा रहा हूँ। मेरा ये दावा है कि दुनिया में बड़े इलाज मौजूद हैं, शिफा अल्लाह देने वाला है, लेकिन अगर मुस्तकिल आप खराटों से जान छुड़ाना चाहते हैं तो होम्योपैथिक इलाज करें। होम्योपैथिक में सबसे पहली खराटों की मेडिसिन है ओपियम। सबसे पहली होम्योपैथिक में खराटों की मेडिसिन ओपियम 200 है। बाद लोग ऐसे हैं जिनको कब्ज़ की वजह से भी खराटे आते हैं, उनकी भी मेडिसिन है ओपियम। उसके बाद
दूसरी मेडिसिन जिन लोगों को नाक की प्रॉब्लम है, अमूमन नाक बंद हो जाता है नाक की बंदिश की वजह से, नाक में अगर पोलप हो, हड्डी बड़ी हो या नज़ले ज़ुकाम के पुराने मरीज़ हों, तो उनकी मेडिसिन होती है मैरम वैरम। मैरम वैरम 200 सुबह दोपहर शाम 5 ड्रॉप्स लेने हैं। तो इसके बाद थर्ड मेडिसिन, तीसरे नंबर पर जो मैं आपको मेडिसिन बताने जा रहा हूँ खराटों की, वो है डलका मारा। डलका मारा ये भी आपने सुबह दोपहर शाम 5 ड्रॉप्स लेने हैं। और सबसे आखिर में जो मैं आपको खराटों की मेडिसिन बताने जा रहा हूँ, ऐसे मरीज जो रात को सोए सोए डर जाते हैं, गला खुश्क हो जाता है, प्यास लगती है बहुत ज़्यादा, अचानक उठ जाते हैं सांस की बंदिश की वजह से, उसकी मेडिसिन होती है फास्फोरस। डलका मारा, फास्फोरस और मैरम वैरम, ओपियम। ओपियम सबसे पहली मेडिसिन है। अगर ओपियम से फ़ायदा ना हो, नाक का मसला हो, तो मैरम वैरम साथ इस्तेमाल करें। और इसके साथ डलका मारा और फास्फोरस, ये बड़ी ही शानदार और बेहतरीन स्नोरिंग की, खराटों की मेडिसिन है। आज का प्रोग्राम मुझे उम्मीद है कि आपको अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा हो तो प्रोग्राम को शेयर करें, लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। आइंदा इंशाल्लाह किसी नई मालूमाती वीडियो के साथ आपसे मुलाकात होगी। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।